अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मौसम चेंज हो रहा है और खांसी, नज़ले, ज़ुकाम की शिकायतें स्टार्ट हो गई हैं। तो कुछ लोगों को खांसी बहुत पुरानी भी होती है और कुछ लोगों को खांसी अभी हो रही है। तो खांसी तो किसी भी हाल में अच्छी नहीं लगती। तो इसलिए मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक ऐसी रेमेडी, होम रेमेडी, जो कि 2 चीज़ों का इस्तेमाल है और इंशाल्लाह उसको करने के बाद आपकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो उसके लिए हमें सिर्फ चाहिए होगा अदरक का एक टुकड़ा ले लें और नमक, जो कि हम इसके अंदर शामिल करेंगे। और इसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि हमें क्या करना है। तवे को मैंने अच्छे से हीट अप कर लिया है। हमें इसके लिए चाहिए होगा तवा या पैन होना, सॉस पैन हो आपके पास, कोई मसला नहीं है, आप वो भी ले सकते हैं। उसके बाद मैंने अदरक के टुकड़े में से एक फाँक ले ली है, यानी एक स्लाइस छोटा सा वो ले लिया है। उसके बाद मैंने इसके दोनों साइडों पे नमक को अच्छी तरीके से लगाना है। ये देखिए, इसके दोनों साइडों पे मैंने नमक अच्छी तरीके से लगा लिया है। अब ये आप देख सकते हैं, ये दोनों साइडों को बहुत अच्छे तरीके से आपने इसके अंदर नमक लगाना है, ठीक है। तो ये लग चुका है। इसके बाद मैंने इसको इस तवे के ऊपर सेकना है, लाइक जैसे हम रोटी सेकते हैं, इसी तरीके से इसको दबा दबा के हमने सेकना है। दोनों साइड हम थोड़ी थोड़ी देर बाद इसकी चेंज करते रहेंगे, क्योंकि हमें इसको जलाना नहीं है, सिर्फ सेकना है। तो बहुत अच्छे तरीके से हमने इसको सेकना है और इसको हम टर्न करते रहेंगे ताकि ये जले ना। तो इस तरीके से हम इसको अच्छे से सेकेंगे। अब आप इसको इस तरीके से मैंने नाइफ़ की हेल्प ले ली है। नाइफ़ से इस तरीके से मैं इसको दबा रही हूँ ताकि अच्छे से सिक जाए। तो ये देखिए, मैंने जो है ना इसको सेका है, इस तरीके से सेक रही हूँ। देखें, जैसे रोटी सिकती है इसी तरीके से इसको सेकना है। हमने इसको जलाना नहीं है और सिर्फ सेकना है। जी, तो इस टुकड़े को हमने अच्छे से सेक लिया है। ये देखिए, हमने रोटी की तरह इसको अच्छे से सेक लिया है। अब आपको करना क्या है, रात को सोने से पहले आपने ये टुकड़ा चबा के खाना है। चबा के खाना है। उसके बाद आपने इसके ऊपर पानी वगैरह कुछ नहीं पीना, आपने इसको चबा के खाना है। और उसके बाद आपने ये 3 दिन तक रात को करना है। इंशाल्लाह ताला आप ख़ुद फ़र्क देखेंगे कि आपकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। और दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, एक नई रेमेडी के साथ। जब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।